हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Redmi 12 एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में कॉल करते समय अगर आवाज़ नहीं आ रही है, तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि जब भी हम जो है ना कॉल करते हैं, तो कॉल के समय जो है ना आवाज़ नहीं आती है, ठीक है? तो इसके सॉल्यूशन के लिए करना ये है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन का सबसे पहले सॉफ्टवेयर चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। इसके लिए पहले फ़ोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है, इसके बाद फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर ये सर्च सेटिंग पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर आपको सिक्योरिटी अपडेट आपको लिखना है, ठीक है? आपको नीचे ना सिक्योरिटी अपडेट का ये ऑप्शन शो होगा, इसे टैप करना है। आपका फ़ोन डायरेक्टली आपको सेटिंग में लेकर आएगा। सिक्योरिटी अपडेट का ये ऑप्शन टैप करेंगे तो आपको इस वाले पेज पे अगर कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड, इंस्टॉल यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है, तो उसे आपको टैप करके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, ठीक है? अब देखिए, अगला काम करना ये है कि आपके ना मोबाइल फ़ोन में ये फाइल का ऐप होता है, गूगल फाइल का ऐप होता है, इसे ओपन करना है, ठीक है? इसमें आपको नीचे की साइड ये ऐप्स का ऑप्शन मिलता है, ये वाला ऐप्स पे टैप करना है। अब आपका अगले पेज में सबसे ऊपर ये सिस्टम ऐप पे टैप करना है। इसके अंदर आपको नीचे आना है, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा, ये वाला एंड्रॉइड सिस्टम इंटेलिजेंस का। एंड्रॉइड सिस्टम इंटेलिजेंस के ठीक सामने ये थ्री डॉट पे टैप करना है। आपका ये पेज आएगा, इसमें आपको ऐप इन्फो पे टैप करना है। आपका ये पेज आएगा अगला, इसमें आपको स्टोरेज पे टैप करना है। इसके अंदर आपको नीचे क्लियर डेटा पे टैप करना है, तो ये पेज आएगा ना, इसमें क्लियर कैच पे टैप करना है। तो आपका ये पेज आएगा, इसे ओके कर देना है, ठीक है? अब देखिए, अगला काम ये करना है कि आपके देखिए मोबाइल फोन का जो स्पीकर होता है ना, ईयर स्पीकर, कान वाला ऊपर वाला, इसे आपको ना हल्के हाथों से साफ कर लेना है। होता क्या है ना, इसमें थोड़ी बहुत धूल मट्टी चिपक जाती है, जिसके कारण आवाज नहीं आती, ठीक है ना? तो अगला काम ये करना है कि मोबाइल फोन को रिबूट करना है। इसके लिए फोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। आपका ये पेज आता है, इसमें बीच वाला बटन जो है नीचे रिबूट की तरफ सरका देना है। इससे आपका फोन जो है ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रिबूट करने से ये होता है, हमारे फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो वो सॉल्व हो जाती है, ठीक है? अगला काम करना ये है, मोबाइल फोन को रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी काम नहीं करते हैं, तब आपको फोन को रीसेट कर देना है, अदरवाइज नहीं करना है। फोन को रीसेट करने के लिए फोन का सेटिंग पेज ओपन करिए, सबसे ऊपर ये सर्च सेटिंग पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है, ठीक है? आपको नीचे ना फैक्ट्री रीसेट का ये ऑप्शन शो हो जाएगा, इसे टैप करना है। आपको इस पेज में सबसे नीचे इरेज ऑल डेटा पे टैप करना है। अब आपको इस पेज में फैक्ट्री रीसेट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका फोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा है, सारा डेटा आप किसी भी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद फोन को रीसेट करना है, ठीक है? तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज करना है, इससे आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है?